मेरी सोच भी, तस्वीर भी, बोली भी, मैं तेरी माँ भी, तेरी दोस्त भी, हमजोली भी। कैसे कह दूँ कि मुझे छोड़ दिया है उसने। बात तो सच है मगर है रुसवाई की। वो कहीं भी गया लौट के तो मेरे पास आया। बस यही बात अच्छी है मेरे हर जाए की। मैं सच कहूँगी मगर फिर भी हार जाऊँगी। वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। ऐसे ही न जाने कितने शेर परवीन शाकिर के आपके पास आते हैं और यूँ लगता है कि उनमें बस आपकी ही बात हो रही है। और परवीन शाकिर की नज़में ऐसा लगता है कि जो मंज़र है वो आपके सामने हूबहू बना दिया गया है और आप उस मंज़र के किरदार की तरह उसको निहार रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पवन और आज के पॉडकास्ट में हम परवीन शाकिर के नज़मों और गज़लों को थोड़ा करीब से देखेंगे। शुरुआत करते हैं उनकी पहली गज़ल। टूटी है मेरी नींद मगर तुमको इससे क्या, बजते रहें हवाओं से दर तुमको इससे क्या। तुम मौज मौज मिस्ल सबा घूमते रहो, मिस्ल सबा यानी कि हवा की तरह। तुम मौज मौज मिस्ल सबा घूमते रहो, कट जाए मेरी सोच के पर तुमको इससे क्या। औरों का हाथ थामो उन्हें रास्ता दिखाओ, मैं भूल जाऊं अपना ही घर तुमको इससे क्या। तुमने तो थक के दश्त में खेमे लगा दिए, दश्त यानी कि जंगल और खेमे यानी कि टेंट। तुमने तो थक के दश्त में खेमे लगा दिए, तन्हा कटे किसी का सफ़र तुमको इससे क्या। आपको परवीन शाकिर की गज़लों और नज़मों में दर्द बहुत अंदर तक रचा बसा हुआ मिलेगा। दूसरी गज़ल कुछ ऐसी है कि हमने ही लौटने का इरादा नहीं किया, उसने भी भूल जाने का वादा नहीं किया। दुख ओढ़ते नहीं कभी जश्ने तरफ में हम, मलबूस दिल को तन का लिबादा नहीं किया। क्या बात है। दूसरे शेर का मतलब कुछ ऐसा है कि दुख ओढ़ते नहीं कभी जश्ने तरफ में हम, जश्न तरब यानी खुशी की महफिल और मलबूस दिल यानी दिल के लिबास। तो हमने भी लौटने का इरादा नहीं किया, उसने भी भूल जाने का वादा नहीं किया। दुख ओढ़ते नहीं कभी जश्न तरब में हम, यानी कि हम खुशी की महफिल में कभी दुख को नहीं ओढ़ते। मलबूस दिल को तन का लिबादा नहीं किया। जो दिल का हाल है, जो दिल का लिबादा है, जो दिल का कपड़ा है, उसको हमने कभी अपने तन पे नहीं आने दिया। हमने भी लौटने का इरादा नहीं किया, उसने भी भूल जाने का वादा नहीं किया। दुख ओढ़ते नहीं कभी जश्न तरब में हम, मलबूस दिल को तन का लिबादा नहीं किया। अगली गज़ल। डसने लगे हैं ख्वाब मगर किससे बोलिए, मैं जानती थी पाल रही हूँ सपोलिए। बस ये हुआ कि उसने तकल्लुफ़ से बात की और हमने रोते रोते दुपट्टे भिगो लिए। यानी कि बस ये हुआ कि वो बस थोड़ा फॉर्मली हमसे पेश आया, उसमें वो इनफॉर्मल अंदाज़ नहीं था जिससे वो रोज़ बात करता था। और हमने रोते रोते दुपट्टे भिगो लिए। डसने लगे हैं ख्वाब मगर किससे बोलिए, मैं जानती थी पाल रही हूँ सपोलिए। बस ये हुआ कि उसने तकल्लुफ़ से बात की और हमने रोते रोते दुपट्टे भिगो लिए। मैं तेरा नाम लेके तज़ब्ज़ुब में पड़ गई, यानी कि कन्फ्यूज़न में पड़ गई। मैं तेरा नाम लेके तज़ब्ज़ुब में पड़ गई, सब लोग अपने अपने अज़ीज़ों को रो लिए। खुशबू कहीं न जाए ये इसरार है बहुत, और ये भी आरज़ू की ज़रा ज़ुल्फ़ खोलिए। यानी कि एक तरफ तो हम ये चाहते हैं कि तुम्हारे बालों की खुशबू कहीं और न फैले, और हम ये भी चाहते हैं कि तुम अपनी ज़ुल्फ़ों को ज़रा खोल दो। खुशबू कहीं न जाए ये इसरार है बहुत, और ये भी आरज़ू की ज़रा ज़ुल्फ़ खोलिए। तस्वीर जब नई है नया कैनवस भी है, फिर तश्तरी में रंग पुराने न घोलिए। यानी कि जब आप एक नए सफ़र की शुरुआत कर रहे हैं, तब जो अपना पुराना इमोशनल बैगेज है उसको उतार कर आइए। नए सफ़र में पुरानी थकन को मत उतारिए। इससे जो आपका पास्ट है वो आपके प्रेजेंट को बहुत परेशानी देगा। अगला शेर, अगली गज़ल है। एक हुनर था
कमाल था क्या था, मुझ में तेरा जमाल था क्या था। जमाल यानी कि खूबसूरती, सौंदर्य, ब्यूटी। एक हुनर था, कमाल था क्या था, मुझ में तेरा जमाल था क्या था। तेरे जाने पे अब के कुछ न कहा, दिल में डर था, मलाल था क्या था। जिसने तह से मुझे उछाल दिया, डूबने का ख्याल था क्या था। जिस पे दिल सारे अहद भूल गया, भूलने का सवाल था क्या था। तितलियां थे हम और कज़ा के पास, सुर्ख फूलों का जाल था क्या था। अगले दो शेर ये हैं कि जुस्तजू खोए हुओं की उम्र भर करते रहे, चाँद के हमराह हम हर शब सफ़र करते रहे। हमने खुद से भी छुपाया और सारे शहर को, तेरे जाने की खबर दीवार दर करते रहे। यानी कि तू जा चुका है ये हमने खुद से भी छुपाया, खुद को भी इसका अंदाज़ा न होने दिया कि तू जा चुका है, और ये दीवार उधर पूरे शहर को तेरे जाने की खबर बांट रहे थे। जस्तजू खोए हुओं की उम्र भर करते रहे, चाँद के हमराह हम हर शब सफ़र करते रहे। हमने खुद से भी छुपाया और सारे शहर को, तेरे जाने की खबर दीवार दर करते रहे। अगली गज़ल, कमाल ज़ब्त को खुद भी तो आज़माऊँगी, मैं अपने हाथ से उसकी दुल्हन सजाऊँगी। सुपुर्द करके उसे चाँदनी के हाथों में, मैं अपने घर के अंधेरों में लौट आऊँगी। बदन के कर्ब को वो भी समझ न पाएगा, मैं दिल में रोऊँगी, आँखों में मुस्कुराऊँगी। वो क्या गया कि रिफ़ाक़त के सारे लुत्फ़ गए, मैं किससे रूठ सकूँगी, किसे मनाऊँगी। जवाज़ ढूँढ रहा था, और ये शेर इतना खूबसूरत है। जवाज़ ढूँढ रहा था नई मोहब्बत का, वो कह रहा था कि मैं उसे भूल जाऊँगी। यानी कि जवाज़ ढूँढ रहा था, जवाज़ यानी कि बहाना, एक्सक्यूज़। जवाज़ ढूँढ रहा था नई मोहब्बत का, वो कह रहा था मैं उसे भूल जाऊँगी। क्या खूबसूरत तंज़ है। अगली गज़ल, अपनी तन्हाई मेरे नाम पे आबाद करे, कौन होगा जो मुझे उसकी तरह याद करे। दिल अजब शहर की जिस पर भी खुला दर इसका, वो मुसाफिर इसे हर सम्त से बर्बाद करे। ये मेरी पसंदीदा गज़लों में से एक है। बाद माँ खुलने से पहले का इशारा देखना, मैं समंदर देखती हूँ तुम किनारा देखना। यूँ बिछड़ना भी बहुत आसान था उससे, मगर जाते जाते उसका वो मुड़कर दोबारा देखना। यानी कि वैसे ही मुझे बहुत परेशानी हो रही थी उसको छोड़कर जाने में, और जो उसने जाते जाते एक बार पीछे मुड़कर देखा तो मेरी सांसें वहीं रुक गई। बाद माँ खुलने से पहले का इशारा देखना, मैं समंदर देखती हूँ तुम किनारा देखना। यूँ बिछड़ना भी बहुत आसान था मुझसे मगर, यूँ बिछड़ना भी बहुत आसान था उससे मगर, जाते जाते उसका वो मुड़कर दोबारा देखना। आईने की आँख ही कुछ कम न थी मेरे लिए, जाने अब क्या क्या दिखाएगा तुम्हारा देखना। जाने अब क्या क्या दिखाएगा तुम्हारा देखना। धनक धनक मेरी पोरों के ख्वाब कर देगा, वो लम्स मेरे बदन को गुलाब कर देगा। लम्स यानी कि स्पर्श, टच। धनक धनक मेरी पोरों को ख्वाब कर देगा, वो लम्स मेरे बदन को गुलाब कर देगा। जुनू पसंद है दिल और तुझ तक आने में, बदन को नाव लहू को चनाब कर देगा। मैं सच कहूँगी मगर फिर भी हार जाऊँगी, वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। अनापरस्त है इतना कि बात से पहले वो उठ के बंद मेरी हर किताब कर देगा। एक शेर ये भी कि गए मौसमा में जो खिलते थे गुलाबों की तरह, दिल पे उतरेंगे वही ख्वाब अज़ाबों की तरह। एक गज़ल ये कि सुंदर कोमल सपनों की बारात गुजर गई जाना, धूप आँखों तक आ पहुँची है रात गुजर गई जाना। भोर समय तक जिसने हमें बाहम उलझाए रखा, वो अलबेली रेशम जैसी बात गुजर गई जाना। सदा की देखी रात हमें इस बार मिली तो चुपके से, खाली बात पे रख के क्या सौगात गुजर गई जाना। लोग न जाने किन रातों की मुरादें मांगा करते हैं,
अपनी रात तो वो जो तेरे साथ गुजर गई जाना। ये एक अकेला शेर की वो मजबूरी नहीं थी, ये अदाकारी नहीं है, मगर दोनों तरफ पहली सी सरशारी नहीं है। यानी कि सरशारी यानी कि पागलपन, दीवानापन। वो मजबूरी नहीं थी, ये अदाकारी नहीं है, मगर दोनों तरफ पहली सी सरशारी नहीं है। कुछ शेर और हैं कि कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। बात वो आधी रात की, रात वो पूरे चाँद की, चाँद भी ऐन चैत का, उस पे तेरा जमाल भी। मेरी तलब था एक शख्स, वो जो नहीं मिला तो फिर हाथ दुआ से यूं गिरा, भूल गया सवाल भी। उसकी सुखन तर्जियाँ मेरे लिए भी ढाल थी, उसकी हंसी में छुप गया अपने गमों का हाल भी। सुखन तर्जियाँ यानी कि हाजिर जवाबियाँ। उसकी सुखन तर्जियाँ मेरे लिए भी ढाल थी, उसकी हंसी में छुप गया अपने गमों का हाल भी। कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। एक गज़ल ये कि तेरा घर और मेरा जंगल भीगता है साथ साथ, ऐसी बरसातें कि बादल भीगता है साथ साथ। बचपने का साथ है फिर एक से दोनों के दुख, बचपने का साथ है और फिर एक से दोनों के दुख। रात का और मेरा आंचल भीगता है साथ साथ। समझे शेर? बचपने का साथ है किसका? मेरा और रात का। बचपने का साथ है और एक से दोनों के दुख, रात का और मेरा अंचल भीगता है साथ साथ। बारिशें संगे मलामत, मैं भी वो हमराह है, मैं भी भीगूं खुद भी पागल भीगता है साथ साथ। बारिशें संगे मलामत, रिग्रेट की बारिश। बारिशें संगे मलामत, मैं भी वो हमराह है, मैं भी भीगूं खुद भी पागल भीगता है साथ साथ। यानी कि मैं किसी चीज़ के रिग्रेट से गुज़र रही हूँ और वो मेरे साथ साथ मेरी बात सुनते सुनते मुझे उठाते उठाते खुद भी उन पश्चाताप के दुखों में भीगता है मेरे साथ। तेरा घर और मेरा जंगल भीगता है साथ साथ, ऐसी बरसातें कि बादल भीगता है साथ साथ। लड़कियों के दुख जब होते हैं, सुख उससे अजीब, हंस रही है और काजल भीगता है साथ साथ। हंस रही है और काजल भीगता है साथ साथ। बारिश है जाड़े की और तन्हा बहुत मेरा किसान, जिस्म और इकलौता कंबल भीगता है साथ साथ। ये मंजर कशी है परवीन शाकिर की। रास्ता कठिन, धूप में शिद्दत भी बहुत थी, साए में मगर उसको मोहब्बत भी बहुत थी। कुछ तो तेरे मौसम ही मुझे रास कमाए और कुछ मेरी मिट्टी में बगावत भी बहुत थी। फूलों का बिखरना तो मुकद्दर ही था, लेकिन कुछ इसमें हवाओं की सियासत भी बहुत थी। इस तरह की रिफाकत में परेशान तो हूँ, लेकिन अब तक के तेरे साथ पे हैरत भी बहुत थी। खुश आए तुझे शहर मुनाफिक की अमीरी, हम लोगों को सच कहने की आदत भी बहुत थी। इसका पोएटिक रिदम जो काव्यात्मक रस है वो बहुत सुंदर था, लेकिन अब इसके हर शेर को हम समझते हैं। रास्ता भी कठिन, धूप में शिद्दत भी बहुत थी, साए से मगर उसका मोहब्बत भी बहुत थी। कुछ तो तेरे मौसम ही मुझे रास कमाए और कुछ मेरी मिट्टी में बगावत भी बहुत थी। फूलों का बिखरना तो मुकद्दर ही था, लेकिन यानी कि हमें पहले से ही पता था कि जो फूल है वो बिखरने वाले हैं, जो अच्छे पल हैं, जो अच्छे मोमेंट्स हैं वो जाने ही वाले हैं। कुछ इसमें हवाओं की सियासत भी बहुत थी। इस तर की रफ़ाकत पे परेशान तो हूँ, लेकिन तर की रफ़ाकत यानी साथ हिजरत यानी कि बिछड़ने पे जो हमारा साथ छूट गया है उस पे, इस तर की रफ़ाकत पे परेशान तो हूँ, लेकिन अब तक के तेरे साथ पे हैरत भी बहुत थी। और यानी कि मैं उस बात से भी सरप्राइज्ड हूँ, उस बात से भी हैरत में हूँ कि तू इतनी देर भी मेरे साथ चल सका। इस तरह की रिफ़ाकत पे परेशान तो हूँ, लेकिन अब तक के तेरे साथ पे हैरत भी बहुत थी। नवंबर का महीना जाने वाला है दोस्तों जब मैं इसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और
ठंड बहुत बढ़ चुकी है, लेकिन जब साथ साथ परवीन शाकिर की गज़लें और नज़में हों तो बात और भी खूबसूरत हो जाती है। अब सुनिए परवीन शाकिर की खूबसूरत नज़में। शुरुआत करते हैं उनकी पहली नज़्म ज़िद। मैं क्यों उसको फ़ोन करूं, उसके भी तो इल्म में होगा। कल शब मौसम की पहली बारिश थी। बस इतनी सी थी ये नज़्म। दूसरी नज़्म बुलावा। मैंने सारी उम्र किसी मंदिर में कदम नहीं रखा, लेकिन जब से तेरी दुआ में मेरा नाम शरीक हुआ है, तेरे होठों की जुम्बिश पर मेरे अंदर की दासी के उजले तन में घंटियां बजती रहती हैं। हाँ, अब ये खूबसूरत नज़्म एक एक कहानी है, एक मंज़र है जो आपके सामने आता है कि एक लड़की है जो बीमार है और एक दिन कॉलेज नहीं जा पाई है, और वो जिस लड़के को पसंद करती है वो उसके बारे में सोचती है कि आज मैं कॉलेज नहीं जा पाई हूँ तो वो जो लड़का है वो कितना परेशान होगा। और आखिर में वो जो कहानी है वो एक ऐसा मोड़ लेती है जो आपको नज़्म के आखिर में पता चलेगा। नज़्म का उन्वान है इतना मालूम है। अपने बिस्तर पे बहुत देर से मैं नीम दराज सोचती थी कि वो इस वक्त कहाँ पर होगा। मैं यहाँ हूँ मगर उस कूचे रंगोबू में रोज़ की तरह से वो आज भी आया होगा, और जब उसने वहाँ मुझको न पाया होगा, आपको इल्म है वो आज नहीं आई है। मेरी हर दोस्त से उसने यही पूछा होगा, क्यों नहीं आई वो, क्या बात हुई है आखिर। खुद से इस बात पे 100 बार वो उलझा होगा। कल वो आएगी तो मैं उससे नहीं बोलूँगा, आप ही आप कई बार वो रूठा होगा। वो नहीं है तो बुलंदी का सफ़र कितना कठिन, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए उसने ये सोचा होगा। राहदारी में हरे लॉन में फूलों के करीब उसने हर समत मुझे आन के ढूंढा होगा। नाम भूले से जो मेरा कहीं आया होगा, गैर महसूस तरीके से वो चौंका होगा। एक जुमले को कई बार सुनाया होगा, बात करते हुए 100 बार वो भूला होगा। ये जो लड़की नहीं आई है कहीं वो तो नहीं, उसने हर चेहरा यही देख के सोचा होगा। जान महफिल है मगर आज फ़कत मेरे बगैर, यानी कि वो महफिल की जान है। जान महफिल है मगर आज फ़कत मेरे बगैर, हाय किस दर्जा वही बज़्म में तन्हा होगा। कभी सन्नाटों से वहशत जो हुई होगी उसे, उसने बेसाख्ता फिर मुझको पुकारा होगा। चलते चलते कोई मानूस सियाहट पाकर, मानूस यानी परिचित जो पहले से पहचानता है। चलते चलते कोई मानूस सियाहट पाकर दोस्तों को भी किस उज्र से रोका होगा। याद करके मुझे नम हो गई होंगी पलकें, आँख में पड़ गया कुछ कह के ये टाला होगा। यानी कि जब मेरी याद से वो परेशान हो गया और उसकी आँखें नम हो गई होंगी तो उसने आँख में कुछ पड़ गया है इस बात का बहाना बनाकर अपने दोस्तों के सामने अपनी भीगी पलकें छुपा ली होंगी। याद करके मुझे नम हो गई होंगी पलकें, आँख में पड़ गया कुछ कह के ये टाला होगा। और घबरा के किताबों में जो ली होगी पनाह, हर सतर में मेरा चेहरा उभर आया होगा। जब मिली होगी उसे मेरी अलालत की खबर, अलालत यानी कि बीमारी, जब मिली होगी उसे मेरी अलालत की खबर, उसने आहिस्ता से दीवार को थामा होगा। सोच कर ये कि बहल जाए परेशानी ये दिल, यूं ही बेवजह किसी शख्स को रोका होगा। यहाँ तक तो जो बीमार लड़की है वो अपने बिस्तर पे लेटे लेटे सोच रही है कि उस लड़के ने उसके बारे में क्या क्या सोचा होगा। और उसके आगे सोच कर ये कि बहल जाए परेशानी ये दिल, यूं ही बेवजह किसी शख्स को रोका होगा। इत्तेफाकन मुझे उस शाम मेरी दोस्त मिली, मैंने पूछा था कि सुनो आए थे वो, कैसे थे। मुझको पूछा था, मुझे ढूंढा था चारों जानिब। उसने एक लम्हे को देखा मुझे और फिर हंस दी। इस हंसी में तो वो तल्खी थी कि इससे आगे क्या कहा उसने मुझे याद नहीं है, लेकिन इतना मालूम है ख्वाबों का भरम टूट गया। यानी कि ये सवाल सुनकर जिस तरह से वो हंसी, उससे जो मेरे ख्वाबों का भरम था, जो मेरे हवा महल थे, वो जो मैंने अपने दिमाग में बनाए हुए थे, उन सब का भरम एक साथ टूट गया। क्या आपके साथ भी हुआ ऐसा कभी कि आपने
कुछ दिनों के रिश्तों में ही हवा महल सजा लिए हों और बाद में उनके टूटने पे आपको बहुत सारा दुख एक साथ हुआ हो। अगली नज़्म पे बढ़ते हैं जिसका नाम है निकनेम। तुम मुझको गुड़िया कहते हो, ठीक ही कहते हो। खेलने वाले सब हाथों को मैं गुड़िया ही लगती हूँ। जो पहना दो मुझ पे सजेगा, मेरा कोई रंग नहीं। जिस बच्चे के हाथ थमा दो, मेरी किसी से जंग नहीं। सोचती जागती आंखें मेरी, जब चाहे बीनाई ले लो। बीनाई यानी देखने की शक्ति। सोचती जागती आंखें मेरी, जब चाहे बीनाई ले लो। कूक भरे और बातें सुन लो, या मेरी गोयाई ले लो। मांग भरो सिंदूर लगाओ, प्यार करो आँखों में बसाओ। और फिर जब दिल भर जाए तो दिल से उठा के ताक पे रख दो। तुम मुझको गुड़िया कहते हो, ठीक ही कहते हो। जो औरत का दर्द परवीन शाकिर अपनी नज़्मा में लेके आती हैं वो क्या खूबसूरत है। और ध्यान देने वाली बात यह है कि आज की बात नहीं हो रही है। परवीन शाकिर का जन्म 1952 में हुआ था, तो ये 20वीं सदी के आखिरी दशकों की बात हो रही है। अगली नज़्म है चांद रात। गए बरस की ईद का दिन क्या अच्छा था, चाँद को देख के उसका चेहरा देखा था। फ़ज़ा में कीट्स के लहजे की नरमाहट थी, मौसम अपने रंग में फैज़ का मिसरा था। दुआ के बेआवाज़ उलूही लम्हों में वो लम्हा भी कितना दिलकश लम्हा था। हाथ उठाकर जब आँखों ही आँखों में उसने मुझको अपने रब से मांगा था। फिर मेरे चेहरे को हाथों में लेकर कितने प्यार से मेरा माथा चूमा था। हवा कुछ आज की शब का भी अहवाल सुना। यानी कि अब तक तो पिछले साल की बातें सोच रही हैं, उसके बाद कहती है कि हवा कुछ आज की शब का भी अहवाल सुना, यानी आज की रात का भी कुछ हालचाल सुना, कुछ खबर सुना। हवा कुछ आज की शब का भी अहवाल सुना, क्या वो अपनी छत पे आज अकेला था, या कोई मेरे जैसी साथ थी और उसने चाँद को देख के उसका चेहरा देखा था। नहीं मेरा आंचल मैला है, यह अगली नज़्म का उन्वान। और नज़्म कुछ ऐसी है कि नहीं मेरा आंचल मैला है और तेरी दस्तार के सारे पेंच अभी तक तीखे हैं। किसी हवा ने इनको अब तक छूने की ज़रूरत नहीं की है। किसी हवा ने इनको अब तक छूने की ज़रूरत नहीं की है। तेरी उजली पेशानी पर गए दिनों की कोई घड़ी पछतावा बन के नहीं फूटी। और मेरे माथे की स्याही तुझसे आँख मिलाकर बात नहीं कर सकती। अच्छे लड़के मुझे न ऐसे देख, अपने सारे जुगनू सारे फूल संभाल के रख ले। फटे हुए आंचल से फूल गिर जाते हैं और जुगनू पहला मौका पाते ही उड़ जाते हैं, चाहे उड़नी से बाहर की धूप कितनी ही कठिन हो। अगली नज़्म है मुझे मत बताना। मुझे मत बताना कि तुमने मुझे छोड़ने का इरादा किया था, तो क्यों और किस वजह से। अभी तो तुम्हारे बिछड़ने का दुख भी नहीं कम हुआ। अभी तो मैं बातों के वादों की शहरी तिलिस्मात में आँखों पर खुशगुमानी की पट्टी लिए तुमको पेड़ों के पीछे दरख्तों के झुंड और दीवार की पुष्ट पर ढूंढने में मगन हूँ। कहीं पर तुम्हारी सदा और कहीं पर तुम्हारी महक मुझ पर हंसने में मशरूफ़ है। अभी तक तुम्हारी हंसी से नबर्द आज़मा हूँ और इस जंग में मेरा हथियार अपनी वफ़ा पर भरोसा है और कुछ नहीं। उसे कुंद करने की कोशिश न करना। कुंद यानी कि ब्लंट, यानी कि उसकी धार कम करने की कोशिश न करना। अगली नज़्म है आईना। लड़की सर को झुकाए बैठी कॉफ़ी के प्याले में चमचा हिला रही है। लड़का हैरत और मोहब्बत की शिद्दत से पागल नावी पलकों के लरज़ीदा सायों को अपनी आँखों से चूम रहा है। दोनों मेरी नज़र बचाकर एक दूसरे को देखते हैं, हंस देते हैं। मैं दोनों से दूर दरीचे के नज़दीक अपनी हथेली पर अपना चेहरा रखे खिड़की से बाहर का मंजर देख रही हूँ, सोच रही हूँ गए दिनों में हम यूं ही हंसते थे। अब ये मेरी पसंदीदा नज़्मों में से एक है और इसकी राइम और जो इसके अंदर की मंज़र है, जो इसके अंदर का बात है, इसके अंदर की जो बात है वो इतनी खूबसूरत है कि आपको ज़रूर सुननी चाहिए। शब यानी कि रात। आज की रात, आज की शब तो किसी तौर गुज़र जाएगी।
रात गहरी है मगर चांद चमकता है अभी, मेरे माथे पे तेरा प्यार दमकता है अभी, मेरी सांसों में तेरा लम्स महकता है अभी, मेरे सीने में तेरा नाम धड़कता है अभी, ज़ीस्त करने को मेरे पास बहुत कुछ है अभी, तेरी आवाज़ का जादू है अभी मेरे लिए, तेरे मलबूस की खुशबू है अभी मेरे लिए, तेरी बाहें तेरा पहलू है अभी मेरे लिए, सबसे बढ़कर मेरी जान तू है अभी मेरे लिए। ज़ीस्त करने को मेरे पास बहुत कुछ है अभी, आज की शब्द किसी तो और गुजर जाएगी, आज के बाद मगर रंग वफ़ा क्या होगा, इश्क है राह सरे शहर सबा क्या होगा, मेरे कातिल तेरा अंदाज़ जफ़ा क्या होगा, आज की शब्द बहुत कुछ है मगर कल के लिए एक अंदेशाए बेनाम है और कुछ भी नहीं, देखना है कि कल तुझसे मुलाकात के बाद रंगे उम्मीद खिलेगा कि बिखर जाएगा, वक्त परवास करेगा कि ठहर जाएगा, जीत हो जाएगी या खेल बिगड़ जाएगा, ख्वाब का शहर रहेगा कि उजड़ जाएगा। एक नज़्म है वाहिमा यानी कि भ्रम। तुम्हारा कहना है तुम मुझे बेपनाह शिद्दत से चाहते हो, तुम्हारी चाहत विसाल की आखिरी हदों तक मेरे फ़कत मेरे नाम होगी। मुझे यकीन है मगर कसम खाने वाले लड़के, तुम्हारी आँखों में एक तिल है। और आँख में तिल का क्या मतलब होता है, अगर ये आपको पता होगा तो आपको इस नज़्म के माने समझ में आ जाएंगे। यानी कि वो जो लड़की है वो उस पर पूरी तरह से भरोसा करना चाहती है, उसके वादों को सच मानना चाहती है, लेकिन लड़के तुम्हारी आँखों में एक तिल है। हाँ, एक और ख़ूबसूरत नज़म है जो एक औरत ही लिख सकती है अपने पर्सपेक्टिव से, अपने नज़रिए से, जिसका उन्वान है ख्वाब। खुले पानियों में घिरी लड़कियां नर्म लहरों के छींटे उड़ाती हुई बात पे बात हंसती हुई अपने ख्वाबों के शहजादों का तस्करा कर रही थी। जो खामोश थी उनकी आंखों में भी मुस्कुराहट की तहरीर थी, उनके होठों को भी अनकहे ख्वाब का जायका चूमता था। आने वाले नई मौसम के सभी पैरहन नीलमी हो चुके थे। दूर साहिल पे बैठी हुई एक नन्ही सी बच्ची हमारी हंसी और मौजों के आहंग से बेखबर, यानी जो हमारी हंसी और मजाक है उससे बेखबर होकर दूर साहिल पे बैठी हुई एक नन्ही सी बच्ची हमारी हंसी और मौजों के आहंग से बेखबर रेत में एक नन्हा घरौंदा बनाने में मसरूफ़ थी। और मैं सोचती थी खुदाया ये हम लड़कियाँ कच्ची उम्रों से ही ख्वाब क्यों देखना चाहती हैं, ख्वाब की हुक्मरानी में कितना तसलसल रहा है। यानी कि जो ख्वाब है उसमें कितनी कंटिन्यूटी है। ये जो छोटी लड़की है वो भी अपने ख्वाबों का घरौंदा बना रही है कि मेरा भी एक दिन घर होगा, और जो ये बड़ी लड़कियां वो भी चाह रही हैं कि उनके ख्वाबों का राजकुमार एक दिन आएगा और उन्हें एक अच्छे घर में ले जाएगा। हे भगवान, हम सब लड़कियों के ख्वाबों में इतनी निरंतरता, इतनी समानता कैसे है। 4 पंक्तियों की एक नज़्म एतराफ़। जाने कब तक तेरी तस्वीर निगाहों में रही, हो गई रात तेरे अक्स को तकते तकते, मैंने फिर तेरे तस्वुर के किसी लम्हे में तेरी तस्वीर पे लब रख दिए आहिस्ता से। अब इसके बाद अगली नज़्म का उन्वान है सिर्फ़ एक लड़की। अपने सर्द कमरे में मैं उदास बैठी हूँ, नीम व दरीचों से नम हवाएं आती हैं, मेरे जिस्म को छूकर आग सी लगाती हैं, तेरा नाम ले लेकर मुझको गुदगुदाती हैं। काश मेरे पर होते तेरे पास उड़ आती, काश मैं हवा होती तुझको छू के लौट आती, मैं नहीं मगर कुछ भी संग दिल रिवाजों के आहनी हिसारों में उम्र कैद की मुल्ज़िम सिर्फ एक लड़की हूँ। अपने सर्द कमरे में मैं उदास बैठी हूँ, नीम व दरीचों से नम हवाएं आती हैं, मेरे जिस्म को छूकर आग सी लगाती हैं, तेरा नाम ले लेकर मुझको गुदगुदाती हैं। काश मेरे पर होते तेरे पास उड़ आती, काश मैं हवा होती तुझको छू के लौट आती, मैं नहीं मगर कुछ भी संग दिल रिवाजों के आहनी हिसारों में उम्र कैद की मुल्ज़िम सिर्फ एक लड़की हूँ। इसके अलावा भी काफ़ी नज़में हैं, जैसे ये काफ़ी खूबसूरत है मशवरा, या वो बाग में मेरा मुंतज़िर था,
या खुद से मिलने की फुर्सत किसे थी, या वर्किंग वुमन, या कन्यादान, सारी नज़में ही काफ़ी खूबसूरत है। एक 4 पंक्तियों की नज़्म और है जीवन साथी से। धूप में बारिश होते देख के हैरत करने वाले, शायद तूने मेरी हंसी को छूकर नहीं देखा। धूप में बारिश होते देख के हैरत करने वाले, शायद तूने मेरी हंसी को छूकर कभी नहीं देखा। वही बात ना कि तूने बाहर से मेरी हंसी को हंसी का नाम दे दिया, और गहराई में मेरे दिल के अंदर उतर कर कभी नहीं देखा कि उनके पीछे कितने दुख छुपे हुए हैं। एक और नज़्म है इस्म। बहुत प्यार से बात मुद्दत के, जब किसी शख्स ने चाँद कहकर बुलाया है, तब से अंधेरों की खगूर निगाह को, खगूर यानी आदि हैबिचुअल, तब से अंधेरों की खगूर निगाह को हर रोशनी अच्छी लगने लगी है। यानी कि अ न्यू रे ऑफ होप। और ये सिर्फ रिलेशनशिप के मामले में नहीं। मान लीजिए आपका एक करियर सफल नहीं हो रहा है और आपकी ज़िंदगी बहुत मोनोटोनस चल रही है और आप अंधेरे के आदी हो चुके हैं। अंधेरा यानी फेल्योर। आप उसके आदी हो चुके हैं, तो उसके बाद जब आपको उम्मीद की एक छोटी सी किरण भी दिखाई देती है, तो आप उसके पीछे पागलों की तरह दौड़ते हुए चल देते हैं। तो बस इतना सा था ये पॉडकास्ट। तो आशा करता हूँ कि आपको इस पॉडकास्ट से परवीन शाकिर से रूबरू होने का मौका मिला होगा। आपको ढूंढकर उनके लेखन को और पढ़ना चाहिए, और एक लड़की के नज़रिए से भी और एक शायरा के नज़रिए से भी। यूँ ही नहीं, हमारे पसंदीदा शायर बशीर बद्र ने परवीन शाकिर को गालिब की बेटी का दर्जा दिया। तो अगर आपको ये पॉडकास्ट पसंद आया हो और आप जिस भी प्लेटफॉर्म पे इसे सुन रहे हैं, अगर आपको पसंद आया है तो इसे अपने फेवरेट्स में सेव कर लीजिए। कोई शेर अगर आपको छू गया हो तो कमेंट में मुझे बताएं, और अगर आप अपने किसी पसंदीदा शख्स को ये भेजना चाहें तो शेयर बटन पे क्लिक करके लिंक कॉपी करके उससे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और जो भी आप यूज़ करते हैं टेलीग्राम पे भेज सकते हैं। और अगर आपके कुछ विचार हो तो कमेंट सेक्शन और मैसेज पे मुझे बताएं। धन्यवाद। थैंक यू।